जनरली लोगों के बड़े बच्चे जो होते हैं उन पे बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है। आप में जितना छोटा बच्चा होता है उस पर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ब्लॉग चलाने की। इन जनरल नॉट वैसे सोच के करते हैं, मतलब फन निकलता ही है, खुद में खुद हो जाता है। अब ये कंटेंट नहीं देता ना उसमें। कोई नहीं, कुनाली भाई, कुनाली की बात फिर अब जैसे ये सीरियस हो गया है तो अब नहीं बोलता। हाँ, बड़ा हो गया, बड़ा आदमी बन गया, भूल गया पुराने दिन। तो कब स्टार्ट होगा? गोरी फिरती बड़ाउदी पक ठक ललकार सुने हट पीछे हट